तो दोस्तों ये रहा इसका घोंसला। इसमें शायद इसकी माँ है। ये एक बार जूम कर लेते हैं। शायद इसकी माँ है, इसका इंतज़ार कर रही है। कोई बात नहीं, ये देख अपना बच्चा और मैं इस बच्चे को वापस रख रहा हूँ। ये रहा तेरा बच्चा। देखो उसने घोंसला छोड़ दिया है। वो चाहती है मैं इसे रख दूँ। ये इसका घोंसला है, यही है इसका 100% घोंसला। वो देखो इसका इंतज़ार कर रही है। उस बच्चे को मैं वापस रख देता हूँ। ये मासूम सी जान है। बाय। देखो इसका भी मन नहीं कर रहा जाने का, लेकिन मैं इसे छोड़ देता हूँ। बाय पक्षी बाय। कितना मासूम सा है यार।